Everyone talks about doing DSA for getting into top companies. For example, Aryender ne abhi MAANG mein Meta, Apple, Salesforce, har jagah internship and interview crack ki hui hai. Oh my god! Inme se kaafi companies mein se hai aur maine bhi in fact kaafi interviews crack ki. Everyone talks about hard work, dedication, data success, algorithms, projects. But there are some things that matters that no one is talking about. So that's why today in this video, we'll be talking about five things that we think got us into top MAANG companies. Starting with number one, timing. Because of mass recruiting last year, mujhe lagta hai ki I was never, you know, I don't think I was ever smart enough to get reached out by top companies and, you know, get DMs on LinkedIn. Hey, would you like to apply to our top firm? And, you know, apply and you will get interviewed within 2 days. I had never imagined that it could happen that fast, but it did. Yeah. So, aap dekho ki, so 2020 or 2022 ke beech mein jab sab COVID mein sab andar chale gaye, matlab work from home karne lage, everything moved online, right? So in sab companies ke jo revenues hai wo through the roof chale gaye the un years mein. To in logon ne kya kiya ki bhai bahut hiring shuru kar di, matlab aise for example Facebook ke US mein last year almost 4000 interns the, which is insane. Theek hai, matlab 4000 bahut insane. Ha, on top of that unhone matlab senior engineers bhi, मतलब 2 साल के एक्सपीरियंस वाले लोगों को सीनियर इंजीनियर्स का ऑफर्स दे रहे थे, मतलब 300-500K वाले ऑफर्स. मतलब हायरिंग तो छोड़ो, प्रमोशंस भी वर स्काई रॉकेटिंग. मतलब कि भाई ज्यादा लिटरली बोलता सड़क में से उठा के किसी को भी बना रहे थे. सड़क से उठाकर स्टार बना दूंगा मैं. मतलब ऐसा लगता था क्योंकि इतनी ज्यादा हायरिंग हो रही थी, मतलब हर बंदे को गूगल, फेसबुक, इवन सिटाडेल में भी कितने सारे लोग जा रहे थे. मतलब वो देख के मतलब हमारा लक इतना अच्छा निकला कि मतलब हमें उस टाइम पे जॉब मिली जब बहुत मास हायरिंग हो रही थी. Absolutely. And no doubt companies har ek ko reach out kar rahi thi, but another big thing here was the interview was much easier as well. And at the same time, there were some companies jinka interview was so easy, there were only 2 rounds and also most of the questions were take home. So I did 2 questions and after doing those questions for some companies and they were asking about those 2 questions jo ghar pe baith ke maine kiye hain, usi ke bare mein follow up questions. It was damn easy. Bhai kuch matlab even kafi high profile companies matlab जिस इंटरव्यू में 2 क्वेश्चंस होते हैं, पहला क्वेश्चन मतलब वैलिड पैरेंथेसिस, मतलब नीट कोड का इजी का भी इजी लेवल पूछ रही थी, मतलब हद थी. सो लक वाज डेफिनेटली अ बिग फैक्टर राइट देयर. नंबर 2, नेटवर्क. कहा जाता है कि यू आर ऑलवेज एवरेज ऑफ 5 पीपल इन योर फ्रेंड ग्रुप. सो अगर आप अपने आप को सराउंड कर लेते हो विद द सिमिलर माइंडसेट पीपल हु आर क्रैकिंग दोज टेक जॉब्स, यू विल बिकम लाइक देम एंड यू विल बी कंपेटिटिव और सिमिलरली कंपेटिटिव लाइक योर टीममेट्स एज वेल. तो मतलब जब दिस वुड मीन कि इंटरव्यू सीजन में आप के जो फ्रेंड ग्रुप है आप उनके साथ करो हु आर इक्वली पैशनेट, जो उन कंपनीज को क्रैक करना चाहते हैं, जो डेली बेसिस पे लीड कोड, मॉक इंटरव्यूज, एक्स वाई जी कर रहे हैं, जो और कंपनीज का इंटरव्यू दे रहे हैं, जो आपको बता सके कि भाई उनका इंटरव्यू कैसा होता है. ठीक है, वही आधी हेल्प कर देता है. तो दैट वॉज अ बिग फैक्टर फॉर अस. एंड एट द सेम टाइम देर वॉज नॉलेज. फॉर एग्जाम्पल जब अरिंदर एप्पल के लिए अप्लाई कर रहा था या फिर किसी भी ऐसी कंपनीज के लिए अप्लाई कर रहा था, उनके जैसा रिज्यूमे बनाना बहुत जरूरी था. सो फॉर एग्जाम्पल शोइंग ऑफ द पैशन फॉर ईच रिज्यूमे वॉज इम्पॉर्टेंट एंड नॉलेज कहाँ से आई? फ्रॉम द नेटवर्क. ये तो है. जैसे फॉर एग्जाम्पल अरुण ने मुझे बताया था कि एप्पल का रिक्रूटिंग प्रोसेस बहुत मिस्टीरियस होता है, मतलब एज ए न्यू ग्रेड या इंटर्न आपको पता नहीं चलता कि भाई वॉट डू दे लुक फॉर. तो मैंने अपने रिज्यूमे में क्या किया था कि बहुत सारे iOS के स्किल्स डाल दिए थे, मतलब मेरे टॉप 2 प्रोजेक्ट्स दोनों iOS के थे. उसके बाद स्किल सेक्शन में नॉट ओनली स्विफ्ट, ऑब्जेक्टिव सी, पर उनकी जो लाइब्रेरीज होती हैं, मतलब सीरी किट, क्लाउड किट, कोर ML, वो सब भी मैंने स्किल सेक्शन में डाला, जिससे मतलब आई गेट मोर अटेंशन एंड आई थिंक दैट्स वॉट गॉट मी द इंटरव्यू. एब्सोल्युटली. नंबर 3, कहते हैं कि बेस्ट टाइम टू फाइंड अ जॉब इज व्हेन यू डोंट रियली नीड वन एंड दिस इज व्हाट वर्क फॉर मी. सेम डिड नॉट वर्क फॉर हिम, ही विल टेल हिज स्ट्रेटजी लेटर, बट मेरा मानना है कि यार आई वॉज रियली हैप्पी एट माई प्रीवियस कंपनी. 2 ईयर्स हो चुके थे, आई गॉट प्रमोशन, आई गॉट गुड सैलरी बूस्ट एंड आई वॉज हैविंग ग्रेट वर्क लाइफ बैलेंस एंड एन्जॉइंग द कल्चर देयर. और आई वॉज नॉट इवन एमिंग फॉर कि मुझे स्विच करना चाहिए. और एट द टाइम मुझे कंपनीज रीच आउट करती है तो मैंने सोचा कि यार लेट्स गिव अ शॉट एंड आई जस्ट इंटरव्यूड एंड इट हैपेंड बिकॉज इट वॉज ईजी इनफ फॉर मी. और ऑन द फ्लिप साइड ऐसा भी होता है कि मतलब यू प्रिपेयर हार्ड जब आपको बहुत ज़्यादा चाहिए होता है. फॉर एग्जाम्पल मतलब काफ़ी सारे जो US में लोग हैं, जब वो ले ऑफ हो जाते हैं तो ऑन वीज़ा दे हैव लाइक 60 डेज और समथिंग लाइक दैट. सो उनको मतलब 60 डेज में जॉब ढूंढना ही ढूंढना है. मेरे केस में क्या था कि US में जो इंटर्नशिप रिक्रूटमेंट होता है वो मेनली फॉल में ही होता है, ऑगस्ट टू थ्रू अक्टूबर के बीच में.
तो उन्हीं मंथ्स में आपको मतलब इंटरव्यू करना है, ऑफर लेना है, उसके बाद चांसेस बहुत कम हो जाते हैं. तो मेरे को था कि उसी टाइम पे आई हैव टू मतलब यू नो मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट और यू नो गेट द कंपनीज. या इसी साथ साथ इम्पॉर्टेंट ये था नंबर फोर, बींग एवर रेडी फॉर इंटरव्यूज, ऑलवेज बींग कॉट अप विद टॉप लीड कोड क्वेश्चन. लीड कोड पर जाके मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस करना, एप्पल, गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, ऑल ऑफ दीज टेक फर्म्स, उनके मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन से अप टू डेट रहना कि अगर कल कभी अपॉर्चुनिटी आते हैं यू आर ऑलवेज एवर रेडी. या टोटली, आई मीन आपको हमेशा इंटरव्यू रेडी रहना चाहिए, स्पेशली अगर आपका गोल है कि आपको कॉरपोरेट सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में ही रहना है. अगर आपका ये गोल है कि हाँ भाई मुझे स्टार्टअप में शिफ्ट हो जाना है या बिग टेक इवेंचुअली छोड़ देना है, देन यू आर फाइन. पर आई फील यू शुड बी एस्पेशली इन दिस मार्केट जहाँ लेऑफ्स पता नहीं कब हो जाएँ और जहाँ इंटरव्यू अपॉर्चुनिटी बहुत रेयर है पर पता नहीं कहाँ से आ जाए. तो उसलिए मतलब इट्स वेरी गुड टू मतलब बी एवर रेडी फॉर इंटरव्यूज़. ऑब्वियसली आप एक सीज़न होता है जब आप प्रिपेयर करते हो एक महीने के लिए, पर मतलब मेरे हिसाब से यू शुड बी एवर रेडी और मतलब एटलीस्ट हफ्ते में एक बार तो लीड कोड खोल ही लेना चाहिए. एब्सोल्युटली. एंड नंबर फाइव, इट इज़ अबाउट सब्सक्राइबिंग टू द जॉब पोस्ट. जितने भी जॉब पोस्ट की वेबसाइट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल सब्सक्राइबिंग टू गूगल जॉब पोस्ट, सब्सक्राइबिंग टू एप्पल जॉब पोस्ट, एंड मेकिंग अ फिल्टर दैट यू आर अ न्यू ग्रेड, वन ईयर एक्सपीरियंस, टू ईयर एक्सपीरियंस. व्हेन यू सब्सक्राइब टू दोज जॉब पोस्ट, जैसे ही द ओपनिंग हैपन्स यू आर नोटिफाइड एंड यू आर द फर्स्ट वन टू नो दैट देयर इज एन अपॉर्चुनिटी एट एप्पल, अपॉर्चुनिटी एट गूगल, एंड यू इमीडिएटली अप्लाई एंड देयर इज फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व. इफ यू आर द फर्स्ट वन टू अप्लाई, you will probably be the first one to hear back as well. Yeah, and this is ये उन लोगों के लिए especially useful है जो generic software engineer role के लिए apply नहीं कर रहे. For example, front end या मतलब कोई specific position है जो सिर्फ DevOps की है, सिर्फ back end की है, जो specialized role है, जो मतलब एक generic posting नहीं है software engineer की, जो सीधा DSLO questions नहीं पूछती, उनके लिए दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. क्योंकि काफ़ी कंपनीज कैसे हायर करती हैं कि टीम स्पेसिफिक, कि अगर टीम को एक बंदा चाहिए तो टीम अपना जॉब फोर्स डाल देगा और वो आ जाएगा. तो इवन टुडे जब मार्केट इतनी डाउन जा रही है, जिन कंपनीज में हायरिंग फ्रीजेज नहीं है, वो उनकी टीम को अगर कोई बंदा चाहिए तो वो जॉब पोस्ट पर जाके डालेंगे. और इफ़ यू आर कीपिंग अप विद दिस, यू नो मतलब यू विल बी द फर्स्ट वन टू अप्लाई एंड हैव अ हायर शॉट एट गेटिंग इट. सो द गोल ऑफ दिस वीडियो इज नॉट जस्ट टू टेल यू कि यार हम सबके पास शक्तियाँ हैं, वी ऑल हैव प्रिविलेजेस, नॉट जस्ट टू एक्नॉलेज देम बट टू प्रूव यू ऑल कि ये शक्तियाँ आपको यूज़ भी करनी है. इफ़ यू डू नॉट यूज़ योर प्रिविलेजेस, अगर आप बाय चांस अगर आप फोटोशॉप वीडियो एडिटिंग में अच्छे हो और आपको 8th 9th में मेरी तरह अगर सिखाई गई थी ये स्किल्स, आप वो रास्ता छोड़कर वो रास्ता चूज़ करो जहाँ पे आपको स्क्रैच से शुरुआत करनी है, तो शायद आपकी जर्नी और डिफ़िकल्ट हो सकती है एज़ कम्पेयर टू समवन जिन्होंने अपनी पावर्स का सही इस्तेमाल किया. एंड दैट्स व्हाई व्हेन यू हैव सम पावर्स आपको एक्नॉलेज करनी चाहिए एंड यूज दैट टू योर फेयर एडवांटेज एज वेल. इट माइट बी डिफरेंट फॉर यू. एवरी पर्सन गेटिंग हायर्ड एट डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम, दे विल हैव डिफरेंट स्पेसिफिक प्रिविलेजेस, डिफरेंट reasons they might be hired. हर टाइम मार्केट चेंज होती रहती है, हर टाइम डिमांड सप्लाई चेंज होती रहती है. कभी किस टाइम अगर कोई फ्रंट एंड डेवलपर को हायर कर रहा है, अगर आपके रिज्यूमे में फ्रंट एंड का एक भी साइन नहीं है, यू माइट नॉट बी चोजन फॉर योर रिज्यूमे. देर इज ऑलवेज सम सॉर्ट ऑफ प्रिविलेज, देर इज ऑलवेज सम सॉर्ट ऑफ लक जिसके बारे में हम कभी सोचते नहीं है, बट इफ यू आर ऑलवेज रेडी वो लक कभी भी चमक सकता है. Absolutely.